मैं सबको जीवन देता हूँ, हवा पानी हर चीज संभालता हूँ, लेकिन अब थकने लगा हूँ। गर्मी बढ़ रही है, संतुलन बिगड़ रहा है, फिर भी खुद को संभालने की कोशिश करता हूँ। मैं सांस लेने की वजह हूँ, हवा को साफ करता हूँ और छांव देता हूँ। चुपचाप खड़ा रहता हूँ, लेकिन हर पल जीवन संभालता हूँ। मैं दिखता नहीं, लेकिन हर जगह हूँ, हर सांस में मेरी जरूरत है। साफ रहूं तो जीवन चलता है, वरना मुश्किल बढ़ जाती है। मैं ऊर्जा हूँ, लेकिन नियंत्रण जरूरी है। सही इस्तेमाल में काम आता हूँ, वरना सब कुछ जला सकता हूँ। मेरी ताकत संतुलन में ही है। मेरी गहराई में बहुत कुछ छुपा है। शांत भी हूं और तूफानी भी। संतुलन बिगड़ा तो मैं सब बदल सकता हूं।